अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर सैयद अकबर आज़म है और मैं आपके साथ जो एक और वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है खांसी, जो कि बच्चों में और बड़ों में बहुत ही कॉमन है। और ये बीमारी और ये खांसी उमूमन जो है वो नाक के इरिटेशन, साइनस की वजह से या फेफड़े की किसी बीमारी, फेफड़े और सीने की किसी भी बीमारी की वजह से खांसी स्टार्ट होती है। और बीमारी कोई सी भी हो, सीने की या फेफड़े की, ये खांसी से स्टार्ट होती है। और बाद ये बहुत तवील अर्से तक खांसी रहती है। कुछ लोग तो ऐसे भी क्लिनिक में आते हैं जो कहते हैं कि 6 महीने से खांसी है, खांसी ख़त्म नहीं हो रही। दोस्तों, ये जो है वो खांसी एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म का, जो आप देखने में तो बहुत ही आम सा लगता है, लेकिन ये खांसी बाज़ औक़ात 2 तरह की खांसी होती है। एक कुछ खांसी ऐसी होती है जो खुश्क होती है, और कुछ खांसी ऐसी होती है जिसमें बलगम आ रहे होते हैं, जिसको प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं। तो हम आपको जो दवा बताएंगे इंशाल्लाह आज, इसमें दोनों किस्म की खांसी के अंदर ये दवा यकसा मुफीद होगी। आइए दोस्तों, हम आते हैं इसकी एटियोलॉजी की तरफ, काउजेशन की तरफ, कि ये किस वजह से खांसी होती है। साइनस का कोई भी मसला हो, या फेफड़े की कोई भी बीमारी हो, या फिर COPD, ब्रोंकाइटिस, दमा, सांस की कोई भी तकलीफ़ जो है वो खांसी स्टार्ट हो जाती है। और खांसी जब स्टार्ट होती है, बाज़ औक़ात बड़े तवील अरसे तक रात भर खांसी में जो है वो मरीज़ जाग रहा होता है, खांस रहा होता है। इसको हम किस तरीके से ट्रीटमेंट करेंगे होम्योपैथी के ज़रिए, बहुत ही आसानी के साथ ये बीमारी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और अगर तवील बीमारी हो, लंबे अरसे तक की खांसी है, तो इसको हम इंशाल्लाह ये दवा जो है वो अगर महीने, 1.5 महीने, 2 महीने तक इस्तेमाल करें तो ये मुकम्मल तौर पर खांसी का ख़ात्मा हो सकता है। और एक्यूट कंडीशन के अंदर दोस्तों, एक्यूट कंडीशन के अंदर ये दवा जो है हफ़्ता 10 दिन इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह खांसी ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, आते हैं इसके हम दवाओं की तरफ कि कौन कौन से होम्योपैथिक दवा इसके लिए जो है वो मुफीद होगी। दोस्तों, इसके लिए हमने जो है 10 दवाइयों की कॉम्बिनेशन बनाई है। इस कॉम्बिनेशन को आप इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह खांसी से जो है छुटकारा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहली दवा है दोस्तों स्टिक्टा। सबसे पहली दवा है स्टिक्टा, और दूसरी दवा है स्टर्नम, तीसरी दवा है स्पॉन्जिया, चौथी दवा है सेनिगा, 5वीं दवा है ब्लाटा ओरिएंटस, और छठी दवा है आर्सेनिक एल्बम, और 8वीं दवा है ड्रोसेरा, और 9वीं दवा है एपिकॉक, और 10वीं दवा है दोस्तों हिपरसल्फ। ये दवाइयाँ आप किसी भी अच्छे होम्योपैथिक स्टोर से ले लीजिए। अगर पाकिस्तान में है तो डॉक्टर मसूद की इस्तेमाल कर सकते हैं, स्वाबे की भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाबे की थोड़ी महंगी होती है। इन दवाओं के 5-5 ml जो है वो आप एक बड़ी शीशी के अंदर डाल दीजिए, इसको शेक कर लीजिए। ये जो है वो कफ ड्रॉप तैयार है। बच्चों के लिए बहुत आसान, पहले भी बता चुका हूँ मैं, कि बच्चों के लिए एक ड्रॉपर वाली बोतल लीजिए, और उस ड्रॉपर वाली बोतल में हर दवा के 10 कतरे, 10 दवा जो है इनके 10-10 कतरे जो है उसके अंदर डालिए, और जो बकिया जगह है उसको डिस्टिल्ड या बॉइल्ड वाटर से उसको आप फिल कर दीजिए। ये आपके बच्चों की दवा भी आपके तैयार होगी। इस दवा को जो है हम बच्चों को दिन में 3 से 4 बार हम 4 से 5 कतरे उनके मुंह में डायरेक्ट टपका दीजिए, और बड़े जो है वो भी 2 से 3 कतरे जो है वो दवा को इस्तेमाल करें दिन में 3 से 4 बार। इंशाल्लाह ये खांसी जो है आप देखेंगे कि ये कितनी जल्दी जो है ठीक होगी, और बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट। इसमें किसी किस्म की कोई एंटीबायोटिक, कोई स्टेरॉइड और कोई एनाल्जेसिक नहीं है। दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो? अपने कमेंट्स में अपनी राय का इजहार कीजिए, और अच्छे मशवरे दीजिए, मुफीद मशवरे। और आप किस तरह का वीडियो चाहते हैं इसके बारे में भी हमें आगाह कीजिए। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब भी दिया जाएगा, और इंशाल्लाह जो है ना हम नई वीडियो के साथ हम आपके पास फिर नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और इसको जो है और अपने दोस्त डॉक्टर सैयद अकबर आज़म को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।